फ्रेंड वेलकम टू द अनिता क्लासेस यूट्यूब चैनल। आज हो 29 मार्च 2025 शनिवार। चलते देखा आज मुख्य खबर कौन रही। रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर प्रदीप जेना जी कि अपॉइंट होती ओईआरसी चेयरपर्सन भाव ओडिशा इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमिशन आम बस सर्विस जोटा कि 8टी जगार ओडिशार काम कर जमीक अनुगोल झारसुगुड़ा ये सब जगार ओडिशा गवर्नमेंट क्लियर कर 1.65 टन इन्वेस्टमेंट प्रपोजल जो थे कि 50,000 जॉब क्रिएशन हो पार। ये प्रोजेक्ट वेदांत लिमिटेड को दी जाइए। दीटा प्रोजेक्ट रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट क्वाक रॉक्स म्यांमार थाईलैंड जहाँफल कि से 50 रु अधिक लोक मृत्युवरण कर 200 डीए डियरनेस अलाउंस जोटा कि हाई कर सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय मानक गोल्ड ब्रीचेस 92K माने 92,000 टंका सुनार मूल्य पहुँची। गवर्नमेंट फिल कर 10K टीचर पोस्ट इन हाई स्कूल रे। मेराइन बायोटेक रिसर्च कॉरिडोर जोटा कि आम ओडिशा रे बहुत जल्दी ओपन होगा जाऊँगी ए नहीं सीएम सूचना देछंती। एमएलए माने डिमांड कर सैलरी और पेंशन वृद्धि पाई। वुमेन सेफ्टी एजुक इन ओडिशा स्टेट वाइल्ड लाइफ बोर्ड जो कि 14टा प्रपोजल सेंड कर नेशनल बोर्ड फॉर वाइल्ड लाइफ को। कृषि विद्या निधि योजना रे प्राय 13,000 रु अधिक स्टूडेंट बेनिफिट पाउछंती। ओडिशा अंडर गोइंग करछि ट्रांसफॉर्मेशन इन डाटा गवर्नेंस। सिटी डॉक जे कि इम्प्लांट करछि बायोलॉजिकल लिगामेंट इन ओमेन नी ईस्टर्न इंडिया रे फर्स्ट टाइम पाई गोटे स्त्री लोकर आंठू रे लिगामेंट को इम्प्लांट करिवारे सफल होइछि सिटी डॉक। विजिलेंस अरेस्ट करछि जने सीनियर रेवेन्यू असिस्टेंट को। सुंदरबन तामर यात्रा बिगिन प्रमोट हेरिटेज कंजर्वेशन। जस्टिस वर्मा ट्रांसफर होती इलाहाबाद हाईकोर्ट को। म्यांमार भूकंप विभीषिका 150 जनकर मृत्यु। एससीबी अवस्था संगीन 60 वेंटिलेटर आयुषी अचल। मे 2 रु युक्त 2 मूल्यायन मे 15 सुधा फल। अपराह्न 4टारू रथ टଣା। श्रीमंदिर रोकड़ा रथयात्रा नीति निघंट 22 लाख खर्च हबार अटकल। रिजर्व बैंक बढ़ाइब एटीएम शुल्क जो थे कि 21 टंकारु बढ़ी 23 टंका है मे 1 लागू हेब। अप्रैल रु महंगा हब अत्यावश्यक औषध। जंत्रणा निवारक औषध ठारू आरंभ कर एंटीबायोटिक डायबिटिक कैंसर रोगर अप्रैल 1 रु महंगा हेब। स्थायी नियुक्ति दाबी रे गाँ साथी प्रतिवाद सभा। दिन को 5 घंटा मोबाइल देखिबार बीतुची। प्राय 70% समय मो सोशल मीडिया वीडियो देखिबार जाउची। पत्नी को हत्या पर सुटकेस रे पुराइले बेंगालुरु इंजीनियर। बांग्लादेश रे संख्यालघु विपद रे 2024 रे प्राय 2400टी अत्याचार होइछि। एथला किछि इम्पोर्टेंट न्यूज 29 मार्च रे। जदि आपण मानक आम वीडियो भल लगे तब लाइक शेयर सब्सक्राइब करिबारे भूलिबे नहीं। थैंक यू।